अगर आपके भी गले में बहुत ज़्यादा खराश रहती है और खारिश के कारण आपको बार बार खांसी आती है और आपको सूखी खांसी है, टोंसिलाइटिस की समस्या है, गले से रिलेटेड कोई भी दिक्कत है आपको ऐसा नुस्खा बताऊंगा, 5 मिनट के अंदर आपकी खांसी रुक जाएगी, गले की खराश जो है बिल्कुल बंद हो जाएगी आपकी। तो आपको क्या करना है, आपको अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा लेना है, उसकी जो छाल है, जो बाहर की लेयर है, उसको छील लेना अच्छे से और किसी भी लोहे के तवे के ऊपर अच्छे से सेकना है उसको। जब उसमें से धुआं निकलने लग जाए उसको तवे से उतार लेना और उस पर थोड़ी सी हल्दी डालकर मुंह में रखनी है। आप देखेंगे विदिन 5 मिनट्स, 5 मिनट के अंदर अंदर जो आपकी खांसी आ रही है, खांसी बिल्कुल रुक जाएगी, गले में अगर खराश है वो भी बिल्कुल खत्म हो जाएगी।